ऑल राइट, सो गाइस दिस इज़ रेहान ऑन स्क्रीन, जो भी होगा ऑन स्क्रीन होगा। सो आज आए हैं हम ब्लॉग बनाने बहुत टाइम बाद। सो बीच में बहुत ब्लॉग नहीं आ रहा था, उसके लिए सॉरी, और एक बात के लिए थैंक यू कि मेरे 200 सब्सक्राइबर बहुत जल्दी हो गए। सो आज के ब्लॉग में हम क्या करने वाले हैं वो आपको दिखाते। पीछे पूरे कबूतर है, तो हम बताते अब क्या करने वाले हैं। सो आज हम कबूतर को यहाँ पे आए पवई में, यहाँ पे कबूतर होते हैं, तो यहाँ पे आप सबको कबूतर को गेहूँ चना लाए, वो सब खिलाएंगे, पानी नहीं पिलाएंगे, वही सब सो देखते हैं। सो हमने ये गेहूँ लिया है और ये चना लिया है। यहाँ पे कोई बनिया की दुकान दिखी थी तो वहाँ से लिया था, क्योंकि हम घर पे से लाना था, तो घर पे से लाना भूल गए थे, तो हम लोग ने यहाँ से लिए। और ये आयशा,
हाय बोलो ब्लॉग में। एक मिनट रुको। लाइक दिस वीडियो। तो आज का यही ब्लॉग था। कबूतर को खाना खिलाना, फीड करना, पानी पिलाना, वो सब करना, तो हमने वो लिए थे। सो आपको वीडियो पसंद आई उसको लाइक करो, कमेंट करो कैसे ब्लॉग और चाहिए, और शेयर करो। और आयशा सब्सक्राइब करने बोलो। इसकी आवाज़ नहीं निकल रही, इसकी खेल खेल के ये थक गई है, तो इसके लिए। वैसे भी ये रात भर सोई नहीं, अभी घर पे आके सोएंगे हम लोग। शहरी तक का जागे थे, तो अभी हम लोग फजर के बाद यहाँ पे ब्लॉग बनाने आए थे। आयशा तो वही ऐसा करो। टाटा। ये आयशा इंस्टाग्राम पे बहुत फेमस है।